इन पक्षियों की आवाज सुनकर आपको लगेगा ही नहीं कि ये पक्षियों की आवाज है, लेकिन है। तो सबसे पहले कीवी की आवाज, जिसको सुनकर आपको लगेगा कि जैसे कोई डायनासोर बड़े ही गुस्से से चिल्ला रहा हो। इसके बाद अब आता है जूते जैसी चोंच वाला शोई बिल, जिसकी आवाज सुनकर आपको लगेगा कि जैसे आप पबजी में मशीन गन चला रहे हो। इसके बाद अब आता है लून, जिसकी आवाज आपको बॉलीवुड में बनी हर भूतिया फिल्मों में सुनाई देती है। यकीन नहीं है तो सुन लो भाई।